हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल क्यूट किटन्स का फनी प्ले। देखिए आप सबने, ये है मैक्स और माला। दोनों बहुत ही खुश है। देखिए एक दूसरा का साथ, देखिए इतना लगाव है। देखिए देखिए दोस्तों, कितना सुंदर है। और दोनों जो हैं कितना खुश है। देखिए माला जो है पोज लेके बैठा है। So guys, thank you for watching.